तो आज हम जो ग्लोरी का इंजन निकाला है हमने जो बाय इसको ओवरऑल कर रहे हैं। फॉल्ट आपने देख लिया है, फॉल्ट क्या है जो कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। इसका 1 नंबर सिलेंडर का रिंग टूट गया अंदर से, अभी तो खुलेगा बाहर आएगा, वो आपके साथ शेयर करेंगे मुकम्मल। हम जर्नल इसको खोलेंगे, ए टू जेड इंजन खुलेगा, जो कि मुकम्मल वीडियो आपके साथ ग्लोरी की इंजन की टाइमिंग आपके साथ शेयर करेंगे। ग्लोरी का ये फॉल्ट क्यों बनता है ये भी चेक कराएंगे आपको, और अदर गाड़ियों का ये फॉल्ट क्यों आता है। ये इस गाड़ी की टर्बो लगी हुई है, टर्बो के अलावा इंजन के बाकी पार्ट कैसे खोलेंगे, इंजन टाइमिंग कैसे जोड़ेंगे, आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो तब तक के लिए आप हमारे साथ रहिएगा। इंशाल्लाह एक ऐसी वीडियो जो कि अभी तक आपको सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर नज़र नहीं आ रही, वो हम आपके लिए वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो इस गाड़ी का मुकम्मल डिटेल आपको हर चीज़ बताएंगे। ये गाड़ी का टाइमिंग किस जगह पे बांधते हैं, ये टाइमिंग खोलते किस तरह है, और सबसे इजी बात, इस गाड़ी को खोलना और लगाना कोई मुश्किल काम नहीं है। एक्सल आपने निकालने नहीं है, गेयर आपने निकालना नहीं है, गेयर आपने गाड़ी के अंदर ही लगा रहने देना है। अगर गेयर गाड़ी के अंदर ही रहेगा तो इसमें आपकी आसानी होगी, गेयर के अंदर मसला नहीं आएगा। ये गाड़ी का साइलेंसर आपके सामने आपको नज़र आ रहा होगा, और अदर चीज़ें वायरिंग वगैरह हमने खोल के ये साइड पे कर दी है यहाँ पे, और इंजन को हम खोलने जा रहे हैं। साथ साथ में आपको इंजन भी चेक करवाते हैं कि आपने इंजन को खोलना कैसे है, लगाना कैसे, और फॉल्ट कैसे फेस करना। आज शिव ऑटो ने सोचा कि ग्लोरी के ऊपर अभी तक DFSK के ऊपर कोई अभी तक वीडियो यूट्यूब के ऊपर अभी तक हमें देखने में नहीं नज़र आई, तो इसी तरह हमें सोचा कि आज यूट्यूब के ऊपर ग्लोरी के इंजन के ऊपर वीडियो बनाई जाए, इसके टाइमिंग के ऊपर वीडियो बनाई जाए। तो आज शिव ऑटो ने ये सोचा और इस पे काम जारी कर दिया। आज शिव ऑटो के TFI लक्ष्य कार ऐसी गुजरांवाला रोड जना चौक आफताबाद। मुकम्मल वीडियो को एंड तक देखें। जैसे ही हमने इस गाड़ी का इंजन खोला है, ओपन किया है, तो दिखने में कोई ऐसी चीज़ें सामने आ रही हैं, सामने आ भी गई हैं, और क्या क्या चीज़ें वो ख़राब हुई, किस वजह से ख़राब हुई, आज आपके साथ ये शेयर करते हैं। ग्लोरी का इंजन हमने ओपन किया, इस इंजन के पिस्टन डैमेज हो गए। ये 1 नंबर का पिस्टन है जी, दिखाएं करीब आके। ये यहाँ से पिस्टन डैमेज हो गया जी, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये ऊपर से भी टूट गया पिस्टन, और यहाँ से भी टूट गया। 1 नंबर रिंग जो होता टॉप रिंग वाली जगह, वो बिल्कुल डैमेज हो गई है। इस गाड़ी के अंदर मिसिंग का प्रॉब्लम, मिस फायर का प्रॉब्लम आ रहा था। इस गाड़ी के प्लग भी चेंज किए, कोयलें भी, अदर चीज़ें, यहाँ तक के टर्बो वगैरह हर चीज़ हमने चेक कर ली, लेकिन मसले का हल नहीं हो रहा था। तो आखिर पे हमने फिर ये सोचा कि आया कि इस गाड़ी के इंजन के अंदर भी मसला हो सकता है। तो जब इस गाड़ी के इंजन को हमने चेक किया कैमरा लगा के, जो कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, जब हमने कैमरा लगाया तो क्या देखते हैं कि रिंग टूटे हुए पिस्टन के ऊपर इस जगह पे ठहरे हुए थे। इस जगह पे काफी ज्यादा पीसेस जो हैं वो टूट के इस जगह पे ठहरे हुए थे। तो जब देखा गया तो गाड़ी के रिंग टूटे, तो कंफर्म हो गया कि इस गाड़ी के रिंग का मसला आ रहा है। तो आगे चलता हूँ, आगे आपको चेक करवाता हूँ कि क्रैंक तो बच गई लेकिन इस गाड़ी के वॉल, पिस्टन, रिंग कंफर्म ये चीजें नहीं डलेंगी। ये पास आए, ये भी चेक करवाएं जी। ये 1 नंबर सिलेंडर है, जो कि इसके रिंग के जो टूटे हुए पीस, इसको लग लग के जो बेशुमार जो लगते रहे हैं, यहाँ पे बार बार बजते रहे हैं, वो लगे और इस जगह से इसने डैमेज कर दिया। नंबर 2, 3, 4, और अच्छा 4 नंबर का भी थोड़ा सा पिस्टन डैमेज हुआ है, लेकिन अभी तक उसमें रिंग टूटा नहीं था। अगर रिंग टूट जाता तो फिर 4 नंबर भी काम खराब करता। तो नंबर 1 जो है ये बिल्कुल डैमेज हो गया है। हम इस गाड़ी का इंजन ओवरऑल करेंगे, आपके साथ शेयर करेंगे। ग्लोरी के ऊपर अभी तक हमने यूट्यूब के ऊपर कोई ऐसी वीडियो नहीं देखी जिसके अंदर के मुकम्मल डिटेल के साथ इस गाड़ी का इंजन खोला हो,
फिर जोड़ा हो, फॉल्ट निकाला हो। मिस फायर के इतने फॉल्ट आ रहे हैं ग्लोरी के अंदर, सिर्फ लोग चलाते हैं गाड़ियां, इनके पार्ट्स, इनकी ट्यूनिंग वक्त पर चेंज नहीं करते। जैसा कि गाड़ी के प्लग ओवर चल जाएं तो प्लग को टाइम पर चेंज करें, वरना प्लग एक एक्सपायरी डेट के मुताबिक टूट जाता है और उसकी जिमनी जो होती है वो टूट के इंजन के अंदर गिरती है, जिसकी वजह से प्लग डैमेज होता है, ये पिस्टन डैमेज होता है, और पिस्टन डैमेज होने से गाड़ी के इंजन के अंदर नुकसान होता है। ये इसकी जो है वो भट्ठी है, कैटालिटिक कन्वर्टर जिसे कहते हैं। इसके बाद पिस्टन चारों में आपको चेक करवाता हूँ जी। पिस्टन जो है ना ये नंबर 2 का है, ये पास आए जी। ये नंबर 4 वाला पिस्टन भी आपको नजर आ रहा होगा कि यहाँ से टूट गया, ठीक है। नंबर 1 का पिस्टन तो काफी हद तक टूट गया ना, लेकिन नंबर 4 का जो है ये भी टूटना शुरू हो गया है। अनकरीब इसका भी रिंग टूटने थे और गाड़ी के इंजन में मसला बन जाना था। ये गाड़ी कश्मीर से आई है जी, अल शरीफ ऑटो पे। तो इंशाल्लाह इस गाड़ी का जो फॉल्ट है वो क्लियर करेंगे, मुकम्मल वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे, इसका टाइमिंग हम आपके साथ शेयर करेंगे। ये गाड़ी है ATF 300। तो आपकी गाड़ी अगर ऐसा मसला करती है तो वक्त पर अपनी गाड़ी को फॉल्ट करने से पहले चेक करवाएं, कंपनी का विजिट करवाएं, किसी अच्छी वर्कशॉप का विजिट करवा लें, जिससे आपकी गाड़ी के इंजन का ये नुकसान नहीं हो सकता। नई गाड़ी है, मुझे लगता है 50 से 60 हज़ार 70 हज़ार चली है, तो इस गाड़ी का ना ये मसला बन गया है। तो इंशाल्लाह ये मसला हम हल करेंगे, बाकी आप भाइयों की दुआएं हैं। तो अनकरीब इंशाल्लाह 1-2 दिन के अंदर ये हम क्लियर करेंगे, मुकम्मल प्रोसेस आपके साथ शेयर करेंगे। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार। तो इंजन की टाइमिंग आपके साथ शेयर करते हैं। अभी ग्लोरी का इंजन हमने कंप्लीट कर लिया है। सबसे पहले ये एक काटर है, ये आपने सीधी करनी है, तो आपकी गाड़ी का पिस्टन जो है ना वो 1 नंबर ऊपर दिखाएं जी, ये टॉप पे आ जाएगा, ठीक है। ये टॉप पे अभी पिस्टन। नीचे चलते हैं तो इस चेन के ऊपर 3 निशान होंगे। एक निशान क्रैंक का, ये निशान आपको नजर आ रहा है, इसके सामने आपने करना है, ये बिल्कुल सामने। इसी तरह अगर आगे चलते हैं तो ये इनटेक वाली साइड का ये निशान लगा हुआ है, ये आपको नजर आ रहा होगा। चैन के नीचे जो है ना छोटा सा डॉट लगा है, ये इनटेक वाली साइड का है। और एग्जॉस्ट वाली साइड का भी सेम इसी तरह ये छोटा सा डॉट लगा है, और इस चेन इसके ऊपर आनी है। और इसके हुड जो है वो बाहर की तरफ होंगे जब टाइमिंग इसका सीधा होगा। तो इस तरह ग्लोरी के इंजन की टाइमिंग जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। 1 नंबर पिस्टन भी टॉप पे और सारे इंजन की टाइमिंग भी। इस अलशीफ ऑटो की ये मुकम्मल वीडियो जो कि ग्लोरी के इंजन को रिपेयर करने के ऊपर हम बना रहे हैं, तो इस वीडियो को मुकम्मल देखें, इंशाल्लाह आपको इसके बारे में फ़ायदा होगा। इंजन की टाइमिंग किस तरह लगाते हैं, ये एडजस्टर लगा है इसका, ये रीलिंग लगी है, ये रीलिंग दोनों साइडों की, ये इसके ऊपर चेंज चल रहा है। तो ये VVDA सेंसर के सुराख हैं, एक ये और एक ये इनटेक साइड है और ये एग्जॉस्ट साइड है। तो इसी तरह अभी हम जब गाड़ी के अंदर इंजन रखेंगे, गाड़ी का आपको स्टार्ट करके चेक करवाएंगे, इंशाल्लाह गाड़ी ओके होगी और हाफ सर्व स्टार्ट होगी। इस गाड़ी के पिस्टन टूट गए प्लग चेंज ना करने की वजह से, एक्स्ट्रा प्लग चले हैं, जिसकी वजह से ये गाड़ी के इंजन के अंदर मसला आ गया। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार AC, गुजरांवाला रोड, जना चौक, हाफड़ा। सारी गाड़ी का इंजन जब हमने कंप्लीट किया है, मुकम्मल फिटिंग हो गई है जी, चेक करवाएं जी गाड़ी। इंजन ऑयल अभी डाल दी है इसके अंदर, तो इसका सिर्फ बम्पर लगने वाला रह गया है। तो इस दौरान हमने गाड़ी का मुकम्मल जनरल इंजन किया। इसके पिस्टन टूट गए थे जो कि आपके सामने हमने पूरी वीडियो दिखाई। तो उस पिस्टन टूटने की जो मेन वजह वो थी इस गाड़ी के लोकल स्पार्क प्लग, वक्त पर स्पार्क प्लग चेंज नहीं हुए। तो मैं अभी सेल्फ लगाने लगा हूँ जी, दिखाते हैं आपको, साथ में सेल्फ लगाते हैं जी। जैसा कि अभी मैंने इस गाड़ी को सेल्फ लगाया, साउंड आपको चेक करवाते हैं जी किस तरह का इंजन का। ये गाड़ी का इंजन माशाल्लाह कंप्लीट हो गया। अभी इस गाड़ी के पिस्टन टूट गए थे इंजन के, जो कि अभी हमने मुकम्मल ओवरऑल किया। तो माशाल्लाह गाड़ी अभी फिट एंड फाट हो गया। तो ये ग्लोरी EFSK के ऊपर ये वीडियो थी कि इसके मामले में काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान थे कि ये गाड़ी के अंदर मसला आ रहा है कि ये गाड़ी जो है मिस फायर एंड मिस फायर, मल्टीपल मिस फायर का कोड देती है। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह ये गाड़ी क्लियर हो गई है।
नेक्स्ट एक नई वीडियो के साथ, अच्छी सी वीडियो जो आपको अच्छी लगे वो वीडियो इंशाल्लाह हम बनाएंगे। अल श्रीव ऑटो केयर, EFI इलेक्ट्रिशियन एंड कार। अल्लाह हाफिज़।